मम्मी क्या कर रही है? चोखा मल रहे हैं मिर्च का अचार का मसाला देके। चोखा मल रही है? हाँ, मिर्च का अचार का मसाला देके आज है खाना यही है। दाल है, चावल है, करेला का भुजिया और चना दाल और बादाम का ये चटनी है स्पेशल सा। चना दाल और बादाम का चटनी। हम्म, वाह। अब इसको खाना शुरू किया जाए। गाइस, इस तरह से दाल चावल सान लीजिए, उसके ऊपर चटनी डाल दीजिए और उसके बाद उसको अच्छा से लपेट के सान लीजिए। और खा सब्जी का लीजिए। जरूरत नहीं है गाइस, बस इसी में मज़ेदार आप भात खा लीजिएगा। चना दाल का चटनी का पावर है। मस्त बना है गाइस। मस्त बना है।